जदि आपको काश होचे तेबे आपण मेडिसिन स्टोर को न जाई कि घरे रही के ही सुस्थ होई परिबे। करिवे या गुटे पात्र रे 1 कप क्षीर नेबे, सेथिरे आधा चामच हळदी एवं टिके गोलमरीच गुंड मिसेई कि 2 रु 3 मिनिट पर्यंत हल्का फ्लेम रे फुटेबे। तापर ताको उषुम करके धीरे धीरे पीबे। तापर देखिबे आपनकर काश धीरे धीरे गायब होबाकू लागिबो। हां याकू राति रे सोइबा पूर्वरु एवं सकाळु खाली पेटरे कले अधिक फल मिलि थाए। तो सांग माने एई ट्रिकटी बहुत कम लोकन को जणा अछि। तो सेथिमे आपनकर फ्रेंड्स एवं फैमिली मेंबर्स मानन सहित शेयर करंतु एवं वीडियो भल लागितले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दियंतु।